इस फाइनल को जीतना भी ज़रूरी है। ये मुझे साइडें लगा रहे हैं, आगे निकलने नहीं दे रहे। ये देख रहे हैं, ये इतनी खतरनाक गेम है। ये देख के रेस मुझे जीतने की कोशिश कर रही है, खुद जीतना चाह रहे हैं, मुझे जीतने नहीं दे रहे। अब इसने साइड मारी, अब मैं इसको साइड मारूंगा, इसको मैं भी दिखाऊंगा कि कैसे गेम में एक दूसरे को जीतने नहीं दे सकते। तो गलत जगह पर लग गया हूँ यार।